जीते वही हैं जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता ए मुसाफिर, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश गोस्वामी एजुकेशन टू ऑल यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पीति में बारिश क्लास 11 टॉपिक की, और इस वीडियो में इस टॉपिक से रिलेटेड हम बात करेंगे लेखक परिचय की, स्पीति में बारिश पाठ का सार यानी समरी की, स्पीति की भौगोलिक स्थिति, स्पीति में जनसंख्या की, स्पीति की पॉपुलेशन कितनी है, स्पीति में ऋतु या मौसम कौन कौन से होते हैं, प्रमुख फसलें, सिंचाई के साधन, स्पीति के लोगों की कठिनाइयाँ यानी लोगों को, वहाँ के लोगों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, नौनो माने स्पीति क्या है, और स्पीति के लोगों को वर्षा के बारे में किन किन चीज़ों का नहीं पता है। ये सारी बातें स्पीति में बारिश पाठ के आधार पर हम इस वीडियो में करेंगे। दोस्तों, स्पीति में बारिश पाठ के लेखक हैं कृष्णनाथ जी। तो सबसे पहले बात करते हैं लेखक परिचय की। लेखक कृष्णनाथ जी का जन्म सन 1934 वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं लद्दाख में राग विराग, किन्नर धर्मलोक, स्पीति में बारिश, पृथ्वी परिक्रमा, अरुणाचल यात्रा, हिमालय यात्रा, बौद्ध निबंधावली इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। लोहिया सम्मान से इनको सम्मानित किया गया, नवाजा गया इनके साहित्यिक योगदान के लिए, रचनाओं के लिए। अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं पर इनका अधिकार रहा है, विद्वान रहे हैं दोनों ही भाषाओं के। काशी विद्यापीठ में अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर रहे। हिंदी और अंग्रेजी पत्रकारिता से इनका जुड़ाव रहा है। यायावली जीवन जिया इन्होंने, यात्रा वृत्तांत यानी यात्रा साहित्य की रचना की, ज़्यादातर इन्होंने यात्रा साहित्य की रचना की। यात्रा साहित्य या यात्रा वृत्तांत क्या होता है दोस्तों? जब लेखक अपने द्वारा की गई किसी यात्रा को साहित्यिक शैली में शब्दबद्ध करता है, लिखता है, तो वह रचना क्या कहलाती है? यात्रा वृत्तांत या यात्रा साहित्य कहलाती है। अब बात करते हैं दोस्तों पाठ का सार। स्पीति में बारिश पाठ एक यात्रा वृत्तांत है, यानी लेखक कृष्णनाथ जी के द्वारा जब स्पीति की यात्रा की गई थी, लाहौल स्पीति की यात्रा की गई थी, और वहाँ के जनजीवन, जलवायु, संस्कृति, इन सब के बारे में लेखक ने साहित्यिक शैली में उसको शब्दबद्ध कर दिया, लिख दिया, तो यह रचना क्या बन गई? साहित्य की कौन सी विधा हो गई? यात्रा वृत्तांत यानी यात्रा साहित्य। तो स्पीति में बारिश जो पाठ है वो साहित्य की कौन सी विधा है? यात्रा वृत्तांत है। स्पीति हिमाचल के मध्य में स्थित है। यह स्थान अपनी भौगोलिक एवं प्राकृतिक विशेषताओं के कारण अन्य पर्वतीय स्थलों से भिन्न है, डिफरेंट है। लेखक ने इस पाठ में स्पीति की जनसंख्या, ऋतु, फसल, जलवायु तथा भूगोल का वर्णन किया है, जो परस्पर एक दूसरे से संबंधित है, जुड़ा हुआ है। स्पीति में रहने वाले लोगों के कठिनाई भरे जीवन का भी वर्णन किया गया है इस पाठ में लेखक के द्वारा। ठंडे रेगिस्तान जैसे स्पीति में पर्यटकों का आना वहाँ बूंदा भरा एक सुखद संयोग बन सकता है। लेखक कहते हैं कि यदि पर्यटक स्पीति में आते हैं, टूरिस्ट वहाँ पर पहुँचते हैं, पर्यटक वहाँ पर यदि जाते हैं, स्पीति में जाते हैं, तो स्पीति के लोगों को रोजगार मिलेगा, स्पीति के लोगों को अच्छा लगेगा, वो भी अपना जीवन आम आदमी की तरह, अन्य लोगों की तरह खुशहाली पूर्वक, सुखपूर्वक जी सकेंगे। इसलिए लोगों को स्पीति की यात्रा करनी चाहिए, वहाँ पर जाना चाहिए, जिससे कि वहाँ के लोगों को रोजगार मिल सके, उनकी आय हो सके। अब बात करते हैं दोस्तों स्पीति की भौगोलिक स्थिति। स्पीति हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले की तहसील है। स्पीति हिमाचल प्रदेश का जो जिला है लाहौल स्पीति, उसकी तहसील है। ऊंचे दर्रे, कठिन रास्ते और अलंगी भूगोल है। स्पीति चारों तरफ से ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से घिरा हुआ है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, गहरी खाइयाँ हैं, अलंगी भूगोल है, यानी उन पहाड़ों पर पहुंचना, उन पहाड़ी रास्तों से स्पीति तक पहुंचना, जाना बहुत ही मुश्किल भरा है, कठिन कार्य है। भूगोल ही इसकी रक्षा करता है और भूगोल ही इसका संहार भी करता है, यानी स्पीति के लोगों की रक्षा भी वहाँ का भूगोल करता है और उनके प्राणों का हनन भी वहाँ का भूगोल करता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। और रक्षा इस तरह से करता है जैसे
भारत में विदेशी आक्रमणकारियों का समय समय पर आक्रमण हुए थे, लेकिन आज तक कोई भी आक्रमणकारी स्पीति में नहीं पहुंच सका, क्योंकि वहां के रास्ते, वहां के पहाड़ी इस तरह के हैं कि वहां पर जाना बहुत ही मुश्किल है, कठिन है। ऐसा इसलिए लेखक ने कहा। समुद्र तट से औसत ऊंचाई 13,000 फीट के लगभग है स्पीति की। 31.42 और 32.59 उत्तरी अक्षांश एवं 77.26 और 78.42 पूर्वी देशांतर के बीच स्पीति स्थित है, लाहौल स्पीति स्थित है। यह थी दोस्तों स्पीति की भौगोलिक स्थिति। अब बात करते हैं स्पीति में जनसंख्या यानी स्पीति की पॉपुलेशन। स्पीति का जो क्षेत्रफल है वह है 12,210 वर्ग किलोमीटर है, एरिया इसका क्षेत्रफल। यहाँ की जनसंख्या 34,000 यानी 34,000 2002 की जनगणना के अनुसार स्पीति की जो जनसंख्या कितनी है 34,000 यानी 34,000 है, जो कि लाहौर और स्पीति दोनों को मिलाकर के है। अलग से स्पीति की जनसंख्या नहीं दी गई है 2002 की जनगणना में। लाहौर और स्पीति दोनों को मिलाकर के इसकी जनसंख्या वो 34,000 यानी 34,000 है। साक्षरता दर 73.1% इसकी साक्षरता दर है। जनसंख्या घनत्व बहुत ही कम है, यानी प्रति वर्ग किलोमीटर की बात करें तो स्पीति में जो लोग हैं वो मुश्किल से 4 या 5 लोग प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, तो जनसंख्या घनत्व बहुत ही कम है। स्पीति में ऋतु या मौसम कौन कौन से होते हैं, यानी स्पीति में कौन कौन से मौसम होते हैं, कौन कौन सी ऋतुएं होती हैं। जून से सितंबर तक बसंत ऋतु, बाकी महीनों में शीत ऋतु होती है। स्पीति में केवल 2 ही मौसम होते हैं दोस्तों, जून से सितंबर तक बसंत रहता है, वहां पर बसंत ऋतु होती है, और बाकी महीनों में शीत ऋतु होती है, सर्दी होती है। केवल 2 मौसम होते हैं, बसंत और सर्दी। दिसंबर में बर्फ पहाड़ी पड़ती है, दिसंबर में बर्फ पड़ती है जो अप्रैल मई तक पहाड़ों पर जमी रहती है। नदी नाले जम जाते हैं, तेज और ठंडी हवाएं चलती हैं। बसंत में भी यहाँ फूल नहीं खिलते, ना ही हरियाली होती है। स्पीति में फूल नहीं खिलते, ना हरियाली होती है, ना पेड़ हैं। वहाँ पर 8-9 महीने पहाड़ों पर जमीन पर बर्फ ही बर्फ जमी रहती है। इसके अलावा केवल जून से लेकर के सितंबर तक बसंत का मौसम होता है, जिसमें दिन थोड़ा हल्के गर्म होते हैं और रात बहुत ठंडी होती है। बाकी महीनों की आप कल्पना कर सकते हैं कि सर्दियों में क्या हाल होता है वहाँ पर। तो स्पीति में केवल बसंत और शीत ऋतु ही होती है, सर्दी होती है। प्रमुख फसलें स्पीति में कौन कौन सी फसलें उगाई जाती हैं वहाँ के लोगों द्वारा। साल में केवल एक फसल होती है, यानी रबी की फसल होती है। खरीफ की फसल स्पीति में नहीं होती है, रबी की फसल होती है, और उसमें 2 किस्म का जौ उगाया जाता है। ये चित्र आप देख सकते हैं, सबसे ऊपर ये जौ है जिसको हमारे यहाँ पर बेजर कहते हैं। गेहूं, मटर, सरसों इत्यादि की फसल की जाती है स्पीति में। यहाँ कोई पेड़ नहीं है, इसलिए स्पीति विशेषकर वीरान है। स्पीति में पेड़ पौधे नहीं है, इतनी हरियाली नहीं है, इसलिए पहाड़ बिल्कुल वीरान है। वहाँ पर बर्फ ही बर्फ जमी रहती है ज़्यादातर। तो प्रमुख फसलें स्पीति में कौन कौन सी उगाई जाती है? 2 किस्म का जौ, गेहूं, मटर, सरसों इत्यादि उगाई जाती है, इत्यादि फसलें उगाई जाती है स्पीति में। सिंचाई के साधन दोस्तों, स्पीति में सिंचाई के साधन क्या हैं? पहाड़ों से आ रहे नाले हैं या उन पर बनाए गए कूल हैं, यानी पहाड़ों पर जो बर्फ है वो जब बसंत के मौसम में थोड़ी बहुत धूप होती है और उस धूप से बर्फ गल कर के नीचे आती है, उसी बर्फ के पानी को नालीनुमा बना करके नालीनुमा रास्ते से फसल के काम में लिया जाता है, या पहाड़ से जो बर्फ पिघल करके आती है उसी को कूल बना करके फसलों की सिंचाई के काम, बर्फीले पानी को काम में लिया जाता है, सिंचाई के काम में लिया जाता है वहाँ के लोगों द्वारा। तो सिंचाई के साधन पहाड़ों से आ रहे नाले या उन पर बनाए गए कूल सिंचाई के साधन हैं। अब बात करते हैं दोस्तों स्पीति के लोगों की कठिनाई, यानी स्पीति के लोगों को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो स्पीति के लोग 8-9 महीने शेष दुनिया से कटे रहते हैं, अलग रहते हैं। यानी आपके सितंबर अक्टूबर से लेकर के और आपके मई तक वो बाकी दुनिया से अलग थलग रहते हैं, क्योंकि पहाड़ पूरी तरह से बर्फ से ढक जाते हैं, रास्ते बिल्कुल बंद हो जाते हैं। तो 8-9 महीने बाकी दुनिया से अलग थलग रहना, कटना
ठंड में ठिठुरना, स्पीति में सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ती है, उन लोगों को ठंड से बहुत ही परेशानी होती है, ठिठुरन होती है। लकड़ी का अभाव, वहाँ पर पेड़ पौधे नहीं है, इसलिए जलाने के लिए लकड़ी भी उपलब्ध नहीं है, जिससे कि वो लकड़ी जला करके ठंडी से थोड़ा सा सर्दी से राहत मिल सके। तो लकड़ी का अभाव है, वहाँ पर लकड़ी नहीं है। वृत्ति ना होना यानी धंधा, वहाँ पर कोई रोजगार नहीं है, कोई काम नहीं है, तो काम के अभाव में, रोजगार के अभाव में लोग परेशान रहते हैं। वर्षा न होना, दोस्तों स्पीति में वर्षा नहीं होती है, यदि वर्षा हो सके तो वो और अच्छे से फसल उगा सकें, लेकिन वहाँ पर वर्षा होती ही नहीं है, बहुत ही कम, कभी कभार होती है, वरना वर्षा होती ही नहीं है। दुर्गम पहाड़ी रास्ते, स्पीति से आने वाले या स्पीति को जाने वाले जो रास्ते वो बहुत ही दुर्गम है, जहाँ पर जाना बहुत ही कठिन है। ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, दर्रे हैं, काफ़ी गहरी गहरी खाइयाँ हैं। तो ये सारी स्पीति के लोगों की कठिनाइयाँ हैं, इन समस्याओं का स्पीति के लोगों को इन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अब बात करते हैं दोस्तों, नोनो माने स्पीति क्या है। नोनो क्या है? नोनो स्थानीय शासक को वहाँ पर कहते हैं, स्पीति के लोग स्थानीय शासक को नोनो कहते थे। द्वितीय दर्जे के मजिस्ट्रेट के बराबर उसका अधिकार होता था। स्पीति के लोग इसे अपना राजा ही मानते थे आज़ादी से पहले। माने क्या है? माने स्पीति की पहाड़ियों का नाम है। स्पीति की कुछ पहाड़ियाँ हैं, पहाड़ी श्रेणियाँ हैं, उनको माने कहा जाता है। अब उन पहाड़ियों को माने क्यों कहते हैं? यह ध्वनि मंत्र है। माने बौद्ध धर्म का एक ध्वनि मंत्र है जो ध्यान साधना के लिए प्रयुक्त होता है। इन पहाड़ियों पर माने का जाप हुआ था, यानी स्पीति कुछ पहाड़ियाँ जहाँ पर बौद्ध भिक्षुओं द्वारा, लामाओं द्वारा माने मंत्र का जाप किया गया था, इसलिए उन पहाड़ियों का नाम ही क्या पड़ गया? माने पड़ गया। स्पीति यह एक नदी है जो पूरब में तिब्बत से बहते हुए स्पीति में आती है। इसके नाम पर ही स्पीति का नाम स्पीति पड़ा है। स्पीति वहाँ की एक नदी है जो वहाँ पर बहती है, तो स्पीति नदी के आधार पर, वहाँ की जो घाटी है उसके आधार पर, स्पीति नदी के आधार पर ही वहाँ का जो नाम है वो क्या पड़ा है? स्पीति पड़ा है। तो स्पीति एक नदी है। अब बात करते हैं दोस्तों कि स्पीति के लोगों को वर्षा के बारे में क्या नहीं पता है। स्पीति के लोगों को वर्षा के बारे में नहीं पता कि बरसात में नदियाँ बहती हैं, बादल बरसते हैं, मस्त हाथी चिंगारते हैं, जंगल हरे भरे हो जाते हैं, अपने प्यारों से बिछड़ी हुई स्त्रियां रोती कलपती हैं, मोर नाचते हैं और बंदर चुप मारकर गुफाओं में जा छिपते हैं। ये बरसात के बारे में ये सारी बातें स्पीति के लोगों को नहीं पता, क्योंकि स्पीति में तो बारिश होती ही नहीं है, इसलिए बरसात के बारे में ये सारी बातें वहाँ के लोगों को, स्पीति के लोगों को ये सारी बातें नहीं पता है। तो यह था स्पीति में बारिश पाठ। बहुत बहुत धन्यवाद, हार्दिक शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट, गुड लक, जय हिंद।